इसको यूं करो एक बराबर, और इसको ये यूं मार दो, इसको यूं किया, और फिर आधा कागज इसमें बच जाएगा। इसको बराबर से फिर यहाँ से निकाल लो। ये यूं कर दिया। इसको फिर इसका मोड़ जो है सही सही बन गया। इसके बाद में इस मोड़ को ऐसे निकाल दो। ये फिर इसको आराम से सीधा सीधा निकल जाएगा। ये निकल गया। इसके बाद में इसको फिर एक मोड़ मारो, एक मोड़ फिर हो गया। इसको बराबर बराबर कर लो। ये इसको परत इसकी बराबर हो गई है कि नहीं। इसके बाद ये हो गई। इसके बाद में ये इसको जो है इसका पंख यहाँ से निकाल लो। ये इसको दोनों भाग में से दो दो एक करके यहाँ अलग निकाल दो। और इसको फिर यूँ कर दो। ये फोल्ड हो गया। फोल्ड हो जाने के बाद फिर ये लगेगा।